असलामुअलैकुम दोस्तों, वेलकम बैक टू माई एंड अदर व्लॉग। दोस्तों अज असीं तुहानूं दिखा रहे हैं जी, इधर अपना टिब्बा पिया सीगा, वो लगे हैं जी आबाद करन। सवेर दियां चलदियां पईयां गड्डियां। मैसी 240 आया वा करा पा के, फीट लगा होया पहले फ्रंट ब्लेड ना पद्धर करन। प्याज तुसी देख सकते हो, काफ़ी अच्छी कंडीशन दे विच प्याज खलोते आ। सुबह दियां अज गड्डियां चलदियां पईयां वा, ते उम्मीद आ कि दोवां दिनां टिब्बा जिहड़ा वो आबाद हो जाएगा। कोई भी फसल इत्थे असीं काश्त कर सकते हैं। रकबे साडे जिहड़े वो तकरीबन पक्के आ, ते ताकत वाली जगह वा, रेत वगैरह नहीं है ज़्यादा। काफ़ी देर का यह गैरबाद सीगा, ते असीं सोचा क्यों ना इस तो फायदा उठाया जाए। इस साइड ते सारी गंदम दी बजां दा आ जगह सी जिहड़ी ये साडी गैरबाद सीगी, ये भी हुण आबाद हो जाएगी। उम्मीद तो काफ़ी आ। बहुत साडा इत्थे नाल ही नज़दीक आ, ओहदा पानी लग्या करेगा इनू।
ਬਹੁਤਾ ਨਹੀਂ, ਬਸ ਇੱਥੋਂ ਕਰ ਲਾ ਬਸ।